सो हे गाइस, दिस इज़ फोर राइडर। वेलकम बैक टू माय चैनल ऑन अनदर ब्लॉग। तो आज हम आपको दिखाएंगे डिजिटेक का। जो जितनी भी हमारी पुरानी वीडियोस थी ना, उसमें हमारी आवाज़ कम आती थी, तो इस चक्कर में मैंने माइक खरीद लिया। मेरे भाई ने सजेस्ट किया कि डिजिटेक का ले लो माइक, तो हमने ख़रीद लिया। तो इसके बारे में भी डिटेल बता ही देता हूँ। ये प्रोफेशनल माइक्रोफोन सिस्टम, कैमरे में भी लग जाता है, फ़ोन में भी लग जाता है और किसी भी इसमें अटैच हो जाता है, जिसमें अपना 3.5 जैक लगता हो। इसमें हमको मिल जाते हैं 2 रिसीवर और एक ट्रांसमीटर जो आप अपना फ़ोन या कैमरा यूज़ कर रहे हो उसमें लगेगा, और जो रिसीवर है वो लगेगा अपना फ़ोन में, या अपने कॉलर में लगा लो या बैक साइड में लगा लो। तो हमने खरीद लिया। मैंने कहा भाई ये भी ले लो, पैसा होता है इसलिए। DWM-101 इसकी वो है क्वालिटी, और इसमें है 2.4G वायरलेस है, टाइप सी फास्ट चार्जिंग है, अल्ट्रा क्लियर साउंड है, 360 साउंड कैप्चर है, मिक्सिंग साउंड है, डिस्टेंस अप टू 30 मीटर, मतलब 30 मीटर तक आप अपना वायरलेस बात कर सकते हो इसमें। क्रिस्टल क्लियर ऑडियो फॉर एनी टाइप्स ऑफ कंटेंट क्रिएशन, ठीक है गाइस। और ये सब इसमें ऐड हो गया, फोटो खींच लेना, एक बार देख लेना कैसे क्या क्या, ठीक है गाइस। और ये है इसमें ट्रांसमीटर, रिसीवर, विंड मफ है, साथ में जो इसके अंदर मिलता है वो सब सिस्टम है। इसके अंदर ट्रांसमीटर, रिसीवर है और विंड मफ है, 2 दे रखे हैं, रिसीवर 2 तो विंड मफ भी 2 है, 1 विद 2 केबल। ये अपना फ़ोन में भी है और एप्पल वाली फ़ोन वाली वायर भी है, और ये सब भी है। दिखा देता हूँ बड़ी खोल के। ये बॉक्स ओपन करते हैं तो हमें मिले हैं इसमें। तो गाइस ये है अपना रिसीवर, ये अपना लगेगा फ़ोन में, कनेक्ट होएगा। और ये 2 ट्रांसमीटर है, आप कहीं भी कॉलर वगैरह में लगा सकते हो, मतलब इससे ब्लूटूथ कनेक्ट होएगा, इस चीज़ से ये दोनों कनेक्ट होएंगे, ठीक है गाइस। ये दोनों ट्रांसमीटर, ये वाला भी और ये वाला भी। एक तो मैं रख देता हूँ क्योंकि एक ही यूज़ होएगा अभी, इसकी ज़रूरत है। ये लगेगा आईफोन में, मैं कनेक्ट करके बता रहा हूँ कैसे। ये अपना रिसीवर है, इसको लेंगे, इसको लेके इसमें कनेक्ट कर देंगे, और ये एप्पल वाली वायर एप्पल वाले फ़ोन में लग जाएगी, ठीक है। और ये अपनी वायर है, ये मिली है इसके साथ, जो टाइप सी टू टाइप सी में लग जाएगी। और ये ऐसे ही है टाइप सी वाली, मतलब आप इससे भी कर सकते हो कनेक्ट, और इससे भी ट्रांसफर डायरेक्ट फ़ोन में भी कर सकते हो, 3.5 वाले से भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे ही इसमें हमने लगा दिया, और ये लगा देंगे हम फ़ोन में। एंड्रॉयड फ़ोन हो, जो सब कोई सा भी एंड्रॉयड फ़ोन हो, उसमें ये इसमें लगेगा, और ये अपना एंड्रॉयड फ़ोन में लग जाएगा। और ये 2 मिले हैं इसके साथ, ताकि जो विंड नॉइस है वो कम हो जाए, इसके ऊपर लग जाएगा, लेकिन मेरे को इसकी भी ज़रूरत नहीं है। और ये भी है 2 इस टाइप की है, एक और मिली है, और एक टाइप सी टू टाइप सी है, जो फ़ोन टाइप सी वाले होते हैं और डायरेक्ट कनेक्ट भी कर सकते हैं फ़ोन से फ़ोन में, 3.5 वाले से भी कर सकते हैं और इससे भी कर सकते हैं। साथ ही कुछ सिस्टम मिला है पढ़ने का, कनेक्ट करने का, कैसे कैसे कनेक्ट करना है, कैसे नहीं करना, ये बात देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो। तो मिलते हैं लगाने। सो गाइस, ये आप आवाज़ सुन रहे हो आप मेरे फ़ोन से, जो अभी मैंने कनेक्ट नहीं किया और मैंने लगाया नहीं। और ये अपना ट्रांसमीटर है, तो उसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ फ़ोन से ही, फ़ोन के बाद सुनाता हूँ। यहाँ पर नीचे बटन है इसके ऑन ऑफ का, ऑन कर लेना है, इसमें ग्रीन कलर की लाइट आ जाएगी, और इसको भी ऑन कर लेना है। अपना जो रिसीवर है, यहाँ पर भी नीचे बटन है, इसको लगा देना है फ़ोन के, एप्पल वाले फ़ोन के नीचे पोर्ट में। तो आप देख सकते हो बिल्कुल 5th फ्लोर पे आके चला रहा हूँ मैं एकदम रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, इसलिए पसीने ज़्यादा आ रहे हैं। पसीने तो आएंगे जब मेहनत करेंगे तो देखते हैं अभी कैसी रिकॉर्ड आ रही है। आप सुन सकते हो, ये पहले रिकॉर्ड है, इसमें 2 नॉइज़ कैंसिलिंग सिस्टम है, 2 बार बटन दबाओगे तो बिल्कुल आवाज़ गायब हो जाती है। जो अब आप आवाज़ सुन रहे हो वो सुन रहे हो मेरे डिजिटेक के रिसीवर मैंने माइक फ़ोन के पास लगा रखा है। उस मीटर मेरे एक यहाँ लगा है, एक ही का यूज़ होगा अभी तो, क्योंकि देख सकते हो आप कैसी आवाज़ आ रही है कैसे नहीं आ रही। और इसमें आपको मैं इको मोड सुना देता हूँ दूसरी बार, मुझे भी नहीं पता अभी वॉइस कैसी आ रही होगी, बाद में देखना पड़ेगा। और दूसरा क्लिक करके देखता हूँ, विदाउट नॉइज़ है, और वो नॉइज़ के साथ थी, ये विदाउट नॉइज़ है, चारों तरफ की आवाज़ आ रही होगी इसमें।
और ये नॉइज़ कैंसलेशन के साथ है। तो मैंने नॉइज़ कैंसलेशन का दबा दिया बटन, और इसमें एक मोड, इको मोड जिसे कहते हैं, इसको लॉन्ग प्रेस दबाना होगा इस बटन को। अब इको मोड की आवाज़ आ रही होगी, तो आप सुन सकते हो कैसी आवाज़ आ रही है मेरी, कैसे नहीं आ रही। ठीक है गाइस, तो मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, तो बताऊँ कि कितनी दूर तक ये आवाज़ जाती है। तो गाइस ये है अपना कुछ बाहर का व्यू, मैं इतनी दूर से बोल रहा हूँ कि अब देखते हो कितनी आवाज़ आ रही नहीं आ रही। और मैं अभी और दूर जा रहा हूँ, देख सकते हो आप कैसी आवाज़ आ रही मेरी नहीं आ रही। और ये अपना वॉशरूम है, इसमें अंदर जाके दिखा देता हूँ मैं कैसी आवाज़ आ रही नहीं आ रही। हेलो हेलो हेलो, हम बाहर निकल के कैसी आवाज़ आ रही है, काफ़ी साउंड भी है। और इधर मेरा एक कूलर भी है जो छत पे ऊपर रखा हुआ है, इसको चला के देखेंगे कि इसमें आवाज़ हमारी डिजिटल कैसे आ रही है। ठीक है गाइस, तो अभी कूलर स्टार्ट करते हैं, नॉइज़ कैंसिल कैसे आवाज़ आ रही है और विदाउट नॉइज़ कैंसिल कैसे आ रही है। सो गाइस ये है अपना एक स्टोर रूम। तो स्टोर रूम को ही मैंने अपना ब्लॉगिंग रूम बना लिया, सोचा कि इधर रिकॉर्डिंग कर ली क्योंकि नीचे सारे जी है, इधर हमारा सारा सामान पड़ा रहता है। करते हैं कैंसिल इको मोड से, और ये हमने कर लिया कैंसिल। अभी आपको सुनाते हैं आवाज़। कूलर की कुछ आवाज़ ऐसी है, आप सुन सकते हो कितना हल्ला मचा रहा है ये। इसमें हम अपना दबा रहे हैं नॉइज़ कैंसिल का मोड, ये बटन दबाया मैंने। हेलो, तो आप आवाज़ सुन सकते हो इस हल्ले में मेरी आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। ठीक है, कूलर के हल्ले के साथ कैसी नॉइज़ कैंसिल है वो सब आप देख के बता सकते हो कैसी भी है। तो यही थी एक मेरी छोटी सी वीडियो। दोबारा कूलर में कर देता हूँ बंद, इसमें भी देख लेता हूँ पास में जाके कितना हल्ला है कितना नहीं है, बस कूलर में ना घुस जाए सर। तो गाइस ये थी एक मेरी छोटी सी वीडियो। एक वीडियो तो मेरे को कुछ और डालनी थी, लेकिन आज मैंने बाइक अपने डिजिटेक माइक का अपना रिव्यू दे दिया। तो गाइस मेरी ये छोटी सी वीडियो आप सबको पसंद आई हो, और इन्फॉर्मेशन जो भी मेरी छोटी सी इन्फॉर्मेशन मिली हो। टिल टेक केयर, बाय बाय, रब रखा।